सब नूं प्यार भरी सत श्री अकाल जी, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। फ्रेंड्स, असी गार्डनर्स ना अपने प्लांट्स नूं अलग अलग जगह पर सजा के बड़े खुश होंदे। हर एक नूं शौक हुंदा कि मैं अलग अलग जगह पर जिस तरह बालकनी, टैरिस, सीढ़ियाँ जां होर हैंगिंग बास्केट ते लगाउण वास्ते असी सजाने आ। तो इस बार असी भी दिवाली ते साडे सारे फैमिली मैंबर ने ना ये सारे सीढ़ियाँ ते स्टेयर्स ते सजाए ने प्लांट्स। तो मैं तुहानूं अज इन्हां दी डेकोरेशन दिखावांगी किस तरह मैं इहदी केयर करदी आं। सीढ़ियाँ च विच की है इन्हां दी केयर, ते पौड़ियां च जो जो प्लांट्स लगाए जांदे ने अज मैं तुहानूं उन्हां बारे दस्सांगी। इधरों स्टार्टिंग तो मेरा हैगा जी ये मोन्स्टेरा, ये उपर पिया सी ना, मैं उपरों ले आई हाँ, न्यू लीव्स आ रहे ये भी। ये साइकस का पाम है छोटा, ये मैं बिल्कुल छोटा जा लिया सीगा। ये पॉट मैं घर बनाया सीगा जो मैं चैनल भी शुरू नहीं सी किता, उस तो पहला मैं इस तरह की क्रिएटिविटी करती हुंदी सी, हुण ते टाइम बहुत घट मिलता। तो यह हैगा जी मेरा स्पाइडर प्लांट, ये साडा लक्की बांबू प्लांट, जेड़ा लक्की बांबू प्लांट जेड़ा बहुत वधिया चलता है भी इनडोर विच। ये सारे इनडोर प्लांट्स ने। ये सिंगोनियम की दूसरी वरायटी जेड़ी लौंग वाली हुंदी है, बेल वाली वेली जेड़ी वरायटी हुंदी है, ये भी बहुत आसानी नाल चलती है। ये मेरा ड्रेसिंग नाम मार्जिनाटा, ये दोनों तरह चल जाता, छां च भी चल जाता, धुप च भी चल जाता। नॉर्मल लगी है अपनी बेल लगाइए। इधर मेरा कोलियस, कोलियस नूं भी इधर उपरों से सनलाइट मिलती है, डायरेक्ट तो नहीं मिलती हैगी पर उपरों पौड़ियाँ तो उपरों साइड तो आती रहती है, सारा दिन रहती सनलाइट इतनी। तो यह मेरा रबर प्लांट काफ़ी अच्छा ग्रोथ कर रहा है। ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਜਦੋਂ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਪੱਤੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੈਲਦੀ ਪਲਾਂਟ ਹੈਗਾ ਇਹ, ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਸਿਰਫ 5 ਪੱਤੀਆਂ ਦਾ ਪਲਾਂਟ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਂ 90 ਰੁਪਏ ਦਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਗਰੋਥ ਫੜ ਲਈ ਇਹਨੇ, ਸੋਹਣਾ ਚੱਲਦਾ ਵਾ। ਇਹ ਵੀ ਪਲਾਂਟ ਮੇਰਾ ਵਧੀਆ ਚੱਲਦਾ ਵਾ, ਜੋ ਜਨਾਡੂ ਦਾ ਪਲਾਂਟ ਵੀ ਵਧੀਆ ਗਰੋਥ ਫੜਦਿਆ ਵਾ। ਇਹ ਫਲਾਵਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਲਗਾਇਆ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਸਨੇਕ ਪਲਾਂਟ ਹੈ ਮੇਰਾ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਵਰਾਇਟੀ ਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਲਾਈਟ ਕਲਰ, ਇੱਕ ਪਲੇਨ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਿਲਵਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਗ੍ਰੀਨ, ਦੋ ਕਲਰ ਦੇ ਪਲਾਂਟ ਲੱਗੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਰਾਂਗੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਵਰਾਇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿਲੋਡੈਂਡਰਨ ਦੀ, ਇਹਦੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਘਰ ਮੋਸਟਿਕ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਚੜਾਇਆ ਹੋਇਆ ਮੋਸਟਿਕ 'ਤੇ। ਇਹਦਾ ਦੇਖੋ ਕਾਫੀ ਹੈਲਦੀ ਪਲਾਂਟ, ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਪੱਤੀ ਦਾ ਸਾਈਜ਼ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ। ਇੱਧਰ ਹੈ ਮੈਂ ਵੇਸਟ ਬੋਟਲ ਵਿੱਚ ਲਗਾਇਆ ਸਿੰਗੋਨੀਅਮ, ਇਹਦੇ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਗਰੋਥ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਸਿੰਗੋਨੀਅਮ ਕਾਫੀ ਉੱਚਾ ਲੰਮਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਮੈਂ ਲਾਲਸਾ ਲਗਾਇਆ ਹੈ, ਐਡਰਸੀਨਾ ਦੀ ਇੱਕ ਕਟਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਮਿਲੀ ਸੀ ਉਹ ਲਗਾਈ ਹੈ, ਲਾਲਸਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਸਿੰਗੋਨੀਅਮ ਦੀ ਵਰਾਇਟੀ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਬੁਸ਼ੀ ਹੈ ਪਲਾਂਟ, ਕਿੰਨਾ ਹੈਲਦੀ ਗਰੋ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਪਲਾਂਟ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੋ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇ ਲੀਵਸ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਗੋਲ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਰਾਇਟੀ, ਔਰ ਛੋਟੀ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੌਂਗ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਪੱਤੀ ਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ, ਇਹਦਾ ਨਿਊ ਨਵੀਂ ਪੱਤੀ ਨਿਕਲਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਾ ਪਲਾਂਟ। ਇਹਨੇ ਕਾਫੀ ਛੇਤੀ ਗਰੋਥ ਫੜ ਲਈ ਹੈ ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਸੈਂਸੀਵੀਰੀਆ ਸਨੇਕ ਪਲਾਂਟ, ਛੋਟੀ ਵਰਾਇਟੀ। ਇਹ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਕੋਲੀਅਸ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਮੈਂ ਉੱਪਰੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਉੱਪਰੋਂ ਜਦੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਉੱਪਰ ਬਹੁਤ ਡਾਰਕ ਕਲਰ ਕੌਫੀ ਸ਼ੇਡ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆਉਣ 'ਤੇ ਇਹ ਗ੍ਰੀਨ ਕਲਰ ਇਹਨੇ ਫੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਸਨਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਪਈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਗ੍ਰੀਨ ਕਲਰ ਇਹਨੇ ਫੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਿਆ। ਅਗਰ ਇਹਨੂੰ ਧੁੱਪ 'ਚ ਰੱਖ ਦਾਂਗੇ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਉਹੀ ਕੌਫੀ ਡਾਰਕ ਕਲਰ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਇਲਾਇਚੀ ਦਾ ਪਲਾਂਟ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਅੰਤ ਜੜ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਰੂਟਿੰਗ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਗਰੋਥ ਫੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, ਰੂਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤੋਂ ਇਹ ਗਰੋਥ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਇੱਕ ਪਲਾਂਟ ਲਿਆਓਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਫੀ ਬਣ ਜਾਣੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰਾ ਇੱਧਰੋਂ ਡਰੈਸੀਨਾ, ਸਿੰਪਲ ਡਰੈਸੀਨਾ, ਪਰ ਇਹ ਛੋਟੀ ਵਰਾਇਟੀ 'ਚ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਹੈ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਐਵੇਂ ਟੁੱਟਿਆ ਇੱਥੋਂ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ,
जी कटिंग से यदि दोनों ग्रोथ हो गई है तो हेल्दी ग्रोथ लगता पाया। वेस्ट मटीरियल ही लग्या हुआ है, मेरे ज़्यादा प्लांट वेस्ट मटीरियल ही है। तो यह मेरा मनी प्लांट छोटी वरायटी वाला मार्बल पोथोस, यदि मोस्टिक टुटी हुई है। यह बस मैं बनावांगी, एक दो दिन तक बना लैनी हूँ क्योंकि होर काफ़ी कम होंगे ने, बस होंगे नहीं है रुझेवियाँ कई काम रह जाते, गार्डनिंग का काम तो खत्म होंदा ही नहीं है। तो इस तरह मैं अपने पौड़िया सजाया है। ये देखो उपर लालसा एड्रेसिना, यह भी मेरे को तीन प्लांट हो गए ने, यह भी मैं सारे कटिंग तो ही लगाए हुए हैं, कट कट के। तो ये दोनों इस तरह लगता जिमें इन्हों की एक फैमिली होंगी तीन जने की। अम्ब्रेला पाम देखो छतरी नुमा डिजाइन हैगा है, ये उपरों लगता है, इतों कट करांगे तो ये उल्टा चलेगा। ये देखो ए मैं कटिंग ही लगाई सी, ये देखो पुट्ठा करके लगाया सीगा, तो ये हो गया है ग्रो। रूट डिविजन तो भी हो जाता है, कटिंग तो भी हो जाता है। ये फिर इधर मेरा कोलियस, यदा कलर भी बहुत प्यारा है, ये काफ़ी चिर का पुराना कोलियस हैगा मेरे को। यह भी एक एग्लोनिमा की वरायटी है, बहुत प्यारी वरायटी, यदि बहुत सोहने सोहने कलर आते हैं, ये भी नवी पसंद करता है। इधर जी मेरे देखो वेंडरिंग जू का कलर देखो कितना प्यारा है, धुप्प विच है ना तो कितना प्यारा कलर, देखो कितनी सोहनी शाइनिंग आ रही है ना, पर्पल पर्पल रानी कलर रेड बहुत प्यारा लगता है। फ्रेंड्स ये सारे प्लांट्स जड़े ने ये इनडोर ही ने, इन्हां दी बहुत घट केयर नाल ये चल जाते हैं। बस इन्हां दी मैं एक काम करती इन्हां दी कि मिट्टी इन्हां दी जिहड़ी है ना नवी रखदी हाँ, बाकी वधिया चलते रहिंदे ने। तो इस तरह करके मेरी लुक आ रही है प्लांट्स की पौड़ियां की। किन्ने प्यारे प्यारे लगते पे सारे प्लांट, साग पलक वाला भी आ गया। इस तरह मन खुश हो जाता, आया गया बहुत खुश हूँ, पर इतों मैं छेती उठाने पैने हैं क्योंकि बच्चे उतरते चढ़ते हैं, डर मैं बहुत डर लगता क्योंकि मैं इन्होंने बड़े प्यार रख्या है। जो उतरता चढ़ता ना कोई मैं डर लगता, कोई चीज़ सुट के दी पत्ती ना कोई तोड़ दे, कोई डंडी ना टुट जे दी, ता करके फिर मैं कोशिश करांगी इन्हों मैं जल्दी बालकोनी से शिफ्ट कर देवांगी। वैसे तो सारे आसानी नाल ही चल जाते हैं, वैसे कई बार किसी प्लांट को कोई धुप्प दिखानी हो तो मैं फिर शाम को इनू इस तरह मैं उपर लै जानी, उपर लाने सौखे ना, सारे छोटे छोटे पॉट में ही रखे हुए हैं ना, तो उपर लेके जाने सौखे, शाम के टाइम मैं लै जानी हाँ। तो दोपहर तक सिर्फ ओनली अगले दिन दोपहर तक मैं इहदी उतों तक धुप्प च रखदी हाँ, फिर इनू वापस लै आनी, ज़्यादा टाइम नहीं रखना। एक तो दोपहर तो दोपहरे शिफ्ट नहीं करना इनू उपर डायरैक्ट सनलाइट में, तो एक ज़्यादा टाइम नहीं रखना होंदा इनडोर प्लांट्स नू, इन्हां दा बस यही एक थोड़ा जा तरीका हैगा इन्हां नू बचाने दा। यह देखो वेंडरिंग जू दा कलर ग्रीन लाइट विच, अंडर शेड विच इहदा कलर ग्रीन हो जाता, उपर देखो कितना सोहना रैड कलर सीगा। सो फ्रेंड्स मेरी अज दी ये वीडियो तुसीं दसना मैनू कमेंट करके मेरा ये सैटअप किस तरह का लगा पौड़ियां दा स्टेयर्स दा। सो थैंक यू सो मच वीडियो एंड तक वॉच करने वास्ते, कोई न्यू मैंबर है तो सबसक्राइब कर लेना, जो मेरे लगातार वीडियोस देखते हैं, जो थानू मेरे गार्डन दी वीडियो चंगी लगती हैं तो सबसक्राइब कर लेना, क्यों ता जो थानू मेरे नोटिफिकेशन मिलते रहन अगे तो नवे नवे जो भी मैं वीडियो डाऊंगी। तो सो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, वेलकम वेलकम सब का, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत प्यार देंगे हो तुम। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह जी।